हाय दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि ओप्पो फ़ोन में साउंड नहीं आ रहा है, स्पीकर नॉट वर्किंग वाली प्रॉब्लम आ रही है, तो कैसे इसे सही करेंगे। तो इसके लिए मोबाइल के सेटिंग्स में जाना है। फिर यहाँ पर थोड़ा नीचे आएंगे तो साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। फिर यहाँ पर वॉल्यूम दिखेगा, आपको यहाँ से अगर वॉल्यूम कम रहेगा तो भी आवाज़ कम आती है, तो वॉल्यूम को फुल कर लेना है। अगर यहाँ से कोई प्रॉब्लम रहेगी तो वो सही हो जाएगी, इस तरीके से ठीक कर सकते हैं। अगर इतना करने के बाद भी सही नहीं होगा तो फिर मोबाइल के सेटिंग्स में जाना है, फिर नीचे आना है और यहाँ पर आपको सिस्टम सेटिंग्स या एडिशनल सेटिंग्स का ऑप्शन मिलेगा, इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। फिर नीचे आएंगे तो बैकअप एंड रीसेट का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। फिर नीचे रीसेट फ़ोन का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर रीसेट ऑल सेटिंग्स या फिर रीसेट सिस्टम सेटिंग्स ओनली का ऑप्शन मिलेगा और इस पर क्लिक करने से आपके मोबाइल की सेटिंग रीसेट हो जाएगी और आपके फ़ोन में से फ़ोटो, वीडियो, ऑडियो, फ़ोन नंबर कुछ भी डिलीट नहीं होगा। तो आपको करना क्या है, इस पर क्लिक करना है और मोबाइल के लॉक स्क्रीन का जो पैटर्न या पासवर्ड उसे डालकर ओके कर देना है। फिर वापस आते हैं। आप चाहें तो इस सेटिंग को यहाँ से भी कर सकते हैं। सेटिंग्स में आना है, सर्च बार में क्लिक करके यहाँ पर लिखना है रीसेट। तो जैसे ही रीसेट लिखेंगे तो रीसेट ऑल सेटिंग्स या रीसेट सिस्टम सेटिंग्स ओनली का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर क्लिक करके आप यहाँ पर आ जाएंगे। फिर यहाँ से आसानी से कर सकते हैं। इतना कर लेने के बाद अपने मोबाइल को एक बार स्विच ऑफ करके स्विच ऑन कर लेना है। आप चाहें तो रीस्टार्ट भी कर सकते हैं। इतना कर लेने के बाद अब एक बार फिर से वॉल्यूम वाले बटन को दबाना है और यहाँ से चेक कर लेना है वॉल्यूम कम तो नहीं है। अगर कम रहेगा तो यहाँ से इस तरीके से फुल कर देना। अब जो भी प्रॉब्लम रहेगी वो सही हो जाएगी और इस तरीके से आप ठीक कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, एक प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिए। थैंक यू।